हेलो गाइस, आप देख सकते हैं डिस्कवर गाड़ी का हब सेंटर आया है। देख सकते हो प्लेटिना आई है। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। हब सेंटर क्लच प्लेट लगती है वो, देख सकते हो 6 मुंह वाला है। इसकी क्वालिटी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। A1 माल, A1 चीज ओरिजिनल, देख सकते हो आप। इसकी क्वालिटी आप देख सकते हो। 6 मुंह वाला है ये हब सेंटर, देख सकते हो ये हब है।